मैंने बस 2 दिन वीडियो नहीं बनाया और आप लोगों ने इतना ज्यादा कमेंट किया कि वीडियो अभी तक क्यों नहीं आया है। मैं तो बस यही सोच रहा था कि मैं वीडियो भी नहीं बनाता उतना अच्छा, फिर भी मेरा वीडियो के लिए आप इतना वेट कर रहे हो। तो मेरे क्यूट ऑडियंस, मैं 1 लाख का खुशी में वीडियो ही नहीं बना पाया क्योंकि आप इतना जल्दी 1 लाख सब्सक्राइबर कर दिए। मैं तो बहुत ही ज्यादा खुश हो गया। बस इसी खुशी में मैं 2 दिन तक वीडियो नहीं बना पाया। अब मैं आपको क्या ही बोलूँ, आपको हर वीडियो में थैंक यू सो मच बोलने का मन करता है। चलो, आप जो 2 चीज हमसे हमेशा पूछते हो उसके बारे में बताता हूँ। तो आप पूछते हो ये ग्लास कितने की आई है, तो ये ग्लास मैंने कहीं से खरीदा ही नहीं है, ये ग्लास मुझे घर में ही मिल गया है। अब आप ही बताओ आपको कैसे